सफेद कौवा। जंगल में कहीं से एक सफेद कौवा आकर रहने लगती है। जंगल में सबने काले कौवे को तो देखा था, पर ऐसे सफेद कौवे को देखकर सब चकित हो जाते हैं। उसे देखकर जंगल में रहने वाली कोयल मन ही मन सोचती है, अरे ये सफेद कौवा जब से जंगल में रहने आई है तब से कोई भी मेरे गाने की तारीफ ही नहीं कर रहा है। सब उसके ही गुणगान गा रहे हैं। कोयल मन ही मन सफेद कौवे से जलती रहती थी। एक बार सफेद कौवे ने अपने अंडे दिए थे। वो अपने अंडों का बहुत ही अच्छे से देखभाल करती थी, उन्हें पल भर के लिए भी नजरों से दूर नहीं करती थी। ऐसे में कोयल अच्छी बनकर उसके पास जाती है और कहती है, मैं कब से देख रही हूँ बहन कि तुम खाना ढूंढने कहीं नहीं जा रही हो। मुझे तुम पर बहुत दया आ रही है। मैं क्या कहती हूँ कि तुम खाना ढूंढने जाओ और मैं तुम्हारे अंडों का ख्याल रखूंगी। सच में बहन, तुम मेरे अंडों का ख्याल रखोगी? तो फिर मैं बिना किसी चिंता के खाना ढूंढने जाती हूँ। सफेद कौवा खाना ढूंढने जाती है। तब कोयल अपना एक अंडा सफेद कौवे के अंडों के साथ रख देती है और उसका एक अंडा अपने पास ले जाती है और मन ही मन में सोचती है, अब मेरा काला बच्चा इस सफेद कौवे के पास रहेगा और उसका सफेद बच्चा मेरे पास। फिर देखते हैं कि बाकी के पंछी मेरी भी कैसे तारीफ नहीं करते। कोयल इस तरह से सफेद कौवे की मदद करती है। कुछ ही दिनों में अंडों से बच्चे बाहर आते हैं, पर एक बच्चा काला दिखाई देता है। तब सफेद कौवा मन ही मन सोचती है, अरे ये एक बच्चा ऐसे कैसे काला हो गया, और ये देखो तो कुछ अलग भी दिखाई दे रहा है। पर चलो, इसमें क्या काले गोरे का भेद करना है, तो मेरे ही बच्चे ना। सफेद कौवा अपने सारे बच्चों से बहुत ही प्यार करती है, उनका अच्छे से ख्याल रखती है। तो दूसरी ओर कोयल ने जो सोचा था उससे कुछ अलग ही होता है। उसने जो सफेद कौवे का अंडा ले गई थी ना, उसमें से काला बच्चा ही बाहर निकलता है। उसे देखकर वो सोचती है, अरे ये क्या, ये काला बच्चा मेरे ही नसीब में था क्या? क्या सोचा था और क्या निकला। पर अगर मैं अभी इसे सफेद कौवे के पास ले जाऊंगी तो उसे मुझ पर शक हो जाएगा। नहीं नहीं, कुछ दिन मुझे राह देखनी होगी। ऐसा सोचकर कोयल सफेद कौवे के बच्चे को अपने पास ही रखती है, पर वो उसका अच्छे से ख्याल नहीं रखती थी। बस यही देखती थी कि उसका बच्चा सफेद कौवे के साथ ठीक ठाक से है कि नहीं। तो सफेद कौवा कोयल की इस हरकत से बिल्कुल भी खुश नहीं थी। वो कोयल के पास कुछ खाना लेकर जाती है और कहती है, कोयल बहन, मैं कब से देख रही हूँ कि तुम बच्चे का ख्याल अच्छे से नहीं रख रही हो। उसे भूख लगी रहती है, पर उसके लिए तुम खाना तक नहीं ढूंढती। तुम कैसी माँ हो? ऐसी बात नहीं है सफेद कौवे, वो क्या है कि कुछ दिनों से मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, बस इसीलिए। इस तरह से कोयल बहाना बना देती है। उस दिन से सफेद कौवा कोयल के बच्चे को भी खाना देती है। तो दूसरी ओर कोयल का बच्चा सफेद कौवे के बच्चों के साथ पल रहा था, पर उस बच्चे के मन में एक बात आती है, अरे मेरे बाकी के भाई बहन कैसे सफेद है और मैं अकेला ही ऐसा काला क्यों हुआ? क्या माँ ने उन्हें ज्यादा दूध पिलाया या फिर उन्होंने पानी में ज्यादा डुबकी लगाई? माँ से ही पूछता हूँ। ऐसा सोचकर वो काला बच्चा माँ को अपनी मन की बात बताता है। तब सफेद कौवा उसे समझाते हुए कहती है, बेटा ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें प्रकृति ने ही ऐसा रंग दिया है। और बेटा, रंग में क्या रखा है, अपने गुण ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। सफेद कौवा बच्चे को समझाती है, पर बाकी के बच्चे भी उसे चिढ़ाने लगते हैं। उसका काला काला कहकर मजाक करते रहते हैं। तब वो काला बच्चा सोचता है, मैं भी गोरा होना चाहता हूँ। मैं आज ही पानी में डुबकी लगाता हूँ। पूरे शरीर से काला रंग जाने तक मैं पानी में ही डूबा रहूंगा।
ऐसा सोचकर वो बच्चा तालाब के किनारे जाता है। पर वो था छोटा बच्चा, वो पानी में कैसे नहाता। वो जैसे ही पानी में उतरा वो पानी में डूबने लगता है। वो मदद के लिए चिल्लाने लगता है। ये सब कोयल सुन लेती है और अपने बच्चे को बचाने के लिए जाती है। अपनी चोंच से बच्चे को बाहर निकालती है। तब तक सफेद कौवा भी वहां आ जाती है। तब कोयल गुस्से से उससे कहती है, अरे वाह सफेद कौवे, बच्चे का अच्छे से ख्याल नहीं रख सकती क्या तुम? देखो अभी क्या हो जाता तुम्हारी वजह से मेरा। ऐसा कहते कहते वो रुक जाती है। तब सफेद कौवा कहती है, कहो कहो रुक क्यों गई? मेरा क्या? मुझे सब पता है कोयल। मैंने तो पहले ही पहचान लिया था कि ये तुम्हारा ही बच्चा है। पर मैंने ऐसा कोई भेद नहीं किया बच्चों में। वो तो तुम्हारे ही गुण है जो बच्चों में आ गए। सफेद कौवे की बातों से कोयल का मुंह लटक जाता है। सफेद कौवे का बच्चा उसे लौटा देती है। तब सफेद कौवा कोयल से कहती है, देखो कोयल, आज के बाद ध्यान में रखना कि काला गोरा कुछ नहीं होता है। अपने बच्चों को भी यही सीख दो और खुशी से रहो। तुम्हारा जो गाने का गुण है वो मैं कितना भी चाहूँ तो मुझ में नहीं आ सकता और ये शाश्वत है, समझी? सफेद कौवे की बातों से कोयल को अपनी गलती का एहसास होता है। वो सफेद कौवे से माफी मांगती है और उसकी अच्छी दोस्त बनकर खुशी से रहनी है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी ना? हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसी और मजेदार कहानियों के लिए लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो। धन्यवाद।